वाटरफॉल आपके सामने आने वाला है। ये देखिए बाहुबली, महेंद्र बाहुबली, चलिए यहाँ पत्थर। अरविंद भैया इज ऑन GS3 GS GS है 310 है वो, GS 310 है वो। अरे सो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर संडे राइड ब्लॉग। अभी भी अंधेरा है। आज का जो रूट है हम लोगों का, दैट इज़ टुवर्ड्स पेरवाघाग, तोरपा में है ये। अराउंड 60-70 किलोमीटर्स है यहाँ से। एंड पेरवाघाग जो है एक वेरी लेस नोन वाटरफॉल है। तो आज हम लोग का राइड उधर है, तो चलिए चलते हैं। तो ये हम लोग पहुँच चुके हैं कर्रा। यहाँ से चलेंगे लेफ्ट टुवर्ड्स खूंटी एंड तोरपा। तो ट्रेन भैया आ रहे हैं, ट्रेन भैया के रुकना पड़ेगा। बहुत मजा आ रहा है। इतना अच्छा मौसम है ना भाई। मौसम तो जबरदस्त है यार। 12,000 चला दिया। हाँ भैया, हाँ अभी सिर्फ संडे राइड पे और इधर उधर बस। नहीं, तुम्हारा पटना वाला भी अच्छा कवर किया। हाँ 1000 किलोमीटर तो पटना हो गया तुम्हारा। सही लग रहा है बाइक बहुत। अरे बहुत अच्छा चल रहा है यार। ये देखिए थग लाइफ निकले हैं एकदम हल्के में। सीन मिल गया देखा। चलो अंकित, आज तुम ब्लॉग करो, बताओ लाइन अप कौन कौन है बताओ। Hi guys, good morning. ये Time is around 6:52 and we have 11 people with us. बड़ा जल्दी जोड़ दिया अबे तुम। Huh? बड़ा जल्दी जोड़ दिया। Yeah, I already. बताओ कौन से बाइक पे। Our Brigadier Sahab Bobby Bhai is on Himalayan and our Colonel Sahab Arif Bhai is on Himalayan. Arvind Bhai is on GS3 GS है 310 है वो, GS 310 है वो। भैया उतर के मारिए तो इसको GS 310 बोलता है साला। इससे आराम मिला तुमको ऊंचा करवाने? बहुत बहुत इतना पे था। अभी इतना हो गया तो ठीक है, अभी ऊंचा तो है। 25 mm का है भाई। तो क्या चाह रहे हो तुम, यहाँ आ जाए। गजब कर रहे हो। बड़ा मस्त गिन रहे हो, देखो ना। 1 2 3 4। अभी लगता है और आने वाला है क्या। चने खुल गया। चलो भैया चला जाए। All right, so we are very near to Torpa or maybe in Torpa, and यहाँ रुकेंगे, चाय वाय पियेंगे। Beautiful sight. Torpa से लेफ्ट एंड देन से राइट।
मतलब जो हम लोग राइट लेते हैं छोटे के लिए वो नहीं लेना है, लेफ्ट लेना है। देन राइट। आप एक बार मैप लगा ही दीजिएगा ना। आप लगा लेंगे। आ जाओ सब कोई। अरे भाई भी आ जाती है ना, नहीं को बोले नहीं। लाओ तुम्हारे फोन से हम ले लेते हैं। लाओ तुमने तुम्हारे साथ में अकेले। हाँ जी, तो हम लोग एक साथ में है, पूछ ले। आइए ना सर। इनका YouTube चैनल भी है। अच्छा, YouTube में भी अपलोड करे होंगे। ओह, ये रांची को रिप्रेजेंट करते हैं पूरा। रिकॉर्डिंग हो रही है पूरी। अच्छा, पूरा YouTube में जाना है। तो YouTube में शादी के दिन आपको पूरा ऑल ओवर पूरा में रहेगा। ठीक है, नमस्ते। ओ ये तो बालू है बाबा, तो बालू है, बालू में मजा फंस जाएगा। क्या बात है, क्या बात है। मेरे को नारियल की छाल दिख गई है, अब मैं इसी पे बाइक लगाऊंगा। ये मिशन सक्सेसफुल। अरे कहाँ लगा है? ढेला है। बाहुबली, बाहुबली, महेंद्र बाहुबली, डालिए यहाँ पत्थर। तो यहाँ पे एडवेंचर 390 स्टक हो चुकी है। ट्रैक्शन कंट्रोल की वजह से ये स्टक हो गया है यहाँ पे और निकल चुकी है। यस बॉय। For ride stories and photos, do follow me on Instagram. तो इस लोकेशन पे चाय वाय पी लिया हम लोगों ने। यहाँ से जो है पेरवाघाग अराउंड 16 या 18 किलोमीटर्स और है, और यहाँ से निकल रहे हैं हम लोग। काफ़ी मस्ती मजा हुआ है यहाँ पे। तो साइन में बड़ा आपको हल्के हल्के निकलना होता है, ज़्यादा एक्सीलेटर नहीं देना होता है, तो फिर गाड़ी आपकी स्टक हो सकती है। ये बॉय यस, एंड वी आर आउट। चलिए ऊपर चलते हैं। ग्रुप जब आएगा तो साथ में करेंगे फोटो या वीडियो। लेना हम लोगों को लेफ्ट तोरपा से और परवाघाग। तो ये महावीर चौक है, यहाँ से आपको देना है राइट। I don't know. Okay. So this is the parking, I guess. All right, so we have reached Perwaghag Waterfall and यहाँ से नीचे जाना है, आपको दिखाते हैं।
बोट अभी चालू होता है भैया की? अभी नहीं होगा, मेरा समिति नहीं पूछना है। अच्छा, कितना 10 बजे से? अच्छा, देखिए पेरवाघाग का मछली कहाँ भैया? कर में दिया था 35 kg का है। अरे वाह, ज़बरदस्त व्यू सामने में। एंड यहाँ पे बोट राइड होता है जो मेन फॉल है वहाँ तक जाने के लिए, बट हम लोग काफ़ी जल्दी आ चुके हैं, सो अभी तो बोट राइड नहीं हो पाएगा। सो यहाँ पे जो है सारे स्टॉल्स वगैरह लगते हैं आई गेस। सीढ़ियाँ उतर तो जा रहे हैं भैया, उतरने में दिक्कत नहीं है, चढ़ने में दिक्कत होगा। वाह, तो ये रहा सामने में बोट से जाना होता है। वाह मैन, बोट पे बैठ चुके हैं हम लोग, अभी बढ़ रहे हैं वाटरफॉल की तरफ। ओए भैया, ये चल खींच खींच। कैसे देखने की यहाँ की उल्टा मार रहा है सजन रे। अभी हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल के नज़दीक में। Hey guys, subscribe to MS22 and subscribe to RF55RR as well. Yes, friendship. हाँ भैया, तो वाटरफॉल देख के हम लोग आ गए हैं वापस। तो हम लोग घूम चुके हैं पेरवाघाग एंड मेरे भाई अंकित ने एक से एक फ़ोटोज़ दी है मेरी। तो चलिए चलते हैं अभी एंड यू कैन चेक आउट माई फोटोज़ ऑन माई इंस्टाग्राम हैंडल @MSIRSN22। तो अभी निकल रहे हैं यहाँ से। अभी तो सीढ़ी चढ़ना एक बहुत बड़ा टास्क है। अरे भाई साहब, सीढ़ी चढ़ने में जो हालत ख़राब हो रही है क्या बताएं। तो अभी बज रहे हैं 9:30। ब्यूटीफुल पेरवाघाग
वाटरफॉल को देख के हम लोग निकल रहे हैं रांची की तरफ। क्या जबरदस्त फॉल था भाई, बोट से जाने में जो मजा आया वहाँ पे क्या ही कहने, काफी अलग एक्सपीरियंस। वीडियो करते हैं यहीं पर क्लोज। आई होप वही मजा आप लोगों को आया हो जितना हम लोगों को आया है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप यू लाइक द वीडियो। इफ यू डिड, डू द लाइक बटन एंड डू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। सी यू ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग। Until then, bye bye, stay safe and ciao.